जैसे सूर्य है, सूर्य की अग्नि की साउंड है, चंद्र है, चंद्र की शीतलता की साउंड है। उसके बाद आप मंगल आ जाते हैं, मंगल की भी आपकी एक तरीके से फायरी है। लेकिन एक होता है प्रकाश, जैसे सूर्य का प्रकाश है, मंगल का ऐसे कह सकते हैं फायर है, आग। आगे अगले प्लेनेट। नहीं, आगे जैसे प्लैनेट हैं, जैसे बुध है, बुध के प्लैनेट की बात करें तो थोड़ा सा बुद्धि से रिलेटेड है, तो उसमें थोड़ा सा अलग तरीके की हैं मूवमेंट्स हैं, कभी तनाव के मूवमेंट्स हैं, कभी बहुत अच्छे भी हैं, बहुत हैप्पी मूवमेंट्स भी हैं। तो वो एनर्जी आपने देखो, कभी कभी कोई एक गाना आपको अच्छा लगता है, लेकिन किसी सिचुएशन पे वही गाना आप सुनना नहीं चाहते। आपका बहुत फेवरेट सॉन्ग हो, लेकिन कोई सिचुएशन ऐसी हो सकती है आप उसे सुनना नहीं चाहते। तो ये बुध का है। आप बृहस्पति की बात करेंगे तो वो गुरु है। गुरु आपको शांत करता है, गुरु आपको एकदम कूल करेगा, वो आपको कहेगा समझदार बनो और पेशेंस रखो। तो जो पेशेंस की साउंड्स हैं वो समझ लीजिए कि बृहस्पति की साउंड है। एक्साइटमेंट की जो साउंड है वो शुक्र की साउंड है। शुक्र में एक्साइटमेंट है, शुक्र में एक तरीके का सेक्स है, शुक्र में प्रेम है, शुक्र में लग्जरी है। ये साउंड तो ऐसा समझ लीजिए कि भांगड़ा हो रहा है तो भांगड़ा शुक्र का है, जीवन का उत्सव वो ले रहा है। शनि की साउंड थोड़ी सी मैच्योरिटी की साउंड है, क्योंकि शनि बूढ़ा ग्रह है। शनि एक समझदार ग्रह है, बूढ़ा ग्रह बोला जाता है, न्यायशील भी बोला जाता है। तो उसकी साउंड ऐसी समझ लीजिए कि जिस साउंड के साथ आपको ठहराव फील हो रहा है, जिस साउंड के साथ आपको अवेकिंग आ रही है, वो साउंड शनि की साउंड। अब ये बात मैंने देखिए, मैंने साउंड्स के नाम ना लेके ये इसलिए बताया कि आप चलते फिरते महसूस करो। और कोई भी वक्त ऐसा नहीं होता जब आप साउंड से बचे होते हो।